हेलो फ्रेंड्स, आज हम रोड में नहीं गए, खेत में आए। तो ईश्वरी, ये मेरी बेटी है, बहुत गुस्सा हो रही है। इसको खेत में बहुत अच्छा नहीं लगता बिल्कुल भी। यहाँ पर ये हमारी गाय है हिन्ना, हमारे गाय चल रहा है यहाँ पर। इसको ना रोड साइड में मज़ा आता है, गाड़ी आता है ना, तो इसीलिए मैंने आज खेत पर लेके आई। तो ये मुझसे बहुत गुस्सा हो रही है। यहाँ पर सभी मेरे हमारे घर के गाय है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम लोगों ने ना ये सुपारी का गाछ लगाया हुआ है। अभी छोटा है, अभी तो इसमें कोई फल नहीं दे रहा है। वहाँ पर भी गाय देखिए, ये सभी हमारा ही गाय है। आप लोगों की सपोर्ट की वजह से मेरे चैनल में थोड़ा व्यूज़ और ग्रोथ को दिखे, इसके लिए थैंक यू सो मच। आज हम लोग इवनिंग वॉक पर यहीं पर निकले थे खेत में ही, तो मैंने छोटा सा यहाँ पर व्लॉग वीडियो बना लिया है। यहाँ पर हम लोग दोनों हैं, रोज़ हम दोनों ही होते हैं, मैं और ये बेटी। इसको घास में चलने की आदत नहीं है ना, घास में इसको छोड़ दो तो बहुत गुस्सा करने लगती है। वहाँ पर एक घर है यहाँ पर बीच में, अभी तो यहाँ पर कोई नहीं रुकता। यहाँ पर ये हमारा घर का गाय है जो कि बच्चे देने वाली है। यहाँ पर देखिए इसका कलर कितना प्यारा गाय है। उधर भी घर है, ये हमारा प्यारा सा गांव है। यहाँ पर देखो मेरे बदमाश बेटी को रोड में छोड़ दो तो इतना ज़्यादा बदमाशी करती है। अभी वहाँ पर देखो, आओ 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 आओ, यता यता, लु मम्मीलाई भेट्नु, मम्मीलाई भेट्नु, आओ आओ आओ, मम्मी के पास आ जाओ, आ जाओ, आओ आओ आओ, कम कम कम। ये देखो बदमाशी, पीछे देखो, ये कितना अच्छा कलर का गाय है हमारा। ये सभी हमारा खेत है। आज का मौसम भी पिछले दिन के जैसा ही होने लगा था ना, अभी बारिश होने लगा है, तो सोचा कि इतने दूर नहीं जाएंगे, इसीलिए हम लोग खेत में आके यहाँ पर वीडियोस भी बनाएंगे और बच्चे भी खेत में खेलेगी। वहाँ पर कोई लोग थोड़ा थोड़ा दिखाई दे रहा है, वो घास की वजह से काम कर रहे खेत में। आज का मौसम बिल्कुल साफ़ है, अभी लग रहा है कि बारिश होने वाला है, नहीं हुआ था। आज का मौसम बहुत ही प्यारा है। थोड़ा अंधेरा भी आ रहा है मेरा कैमरा से। चलो बेटी चलो, आओ इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। अब जाके चलने लगी है। इसको घास में इतना बिल्कुल पसंद नहीं है, खेत में आने ही नहीं चाहती है, तो मैंने इसको ज़बरदस्ती ला दिया। अभी बारिश होने वाले, तो दूर तक रोड में जाएंगे तो फिर घर आने में देर होगा ना, इसीलिए घर से हम लोग यहाँ पर खेत में आ गए। जल्दी इधर आओ ईश्वरी। मम्मी मुझे यहाँ पर चलना नहीं है, मुझे घर लेके जाओ मम्मी। मम्मी ये देखो बदमाशी, कहाँ पर है? गाय के लिए घास काटा है ना, वहीं वहीं। मुझे पकड़ो, मुझे पकड़ो, जल्दी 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 आओ, जल्दी आओ, मुझे पकड़ लो। यहाँ पर देखिए, जहाँ जहाँ पर घास नहीं है ना, छोटा छोटा है, वहीं से आ रही है। गंदा नहीं, इधर से आ। बोकने के लिए गए रहे, गोदी में लेने के। यहाँ से उधर सभी, वहाँ पर सुपारी का गाछ है, उसके पास में वो है सभी बनाना का पौधा, सभी जगह पर लगाए बनाना का पौधा। यहाँ पर देखिए ये इशू बेबी को, ये बदमाश है, इसे घास में चलने नहीं, चलती नहीं है घास में। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तो जंगल ही हो गया है,
उधर जाने का रास्ता नहीं, नहीं तो यहाँ पर मैं लगा दी बनाना का गार्डन जितना ही खेती किया है बनाना का। यहाँ से लेकर उधर दूर तक है बनाना का गार्डन। वहाँ पर थोड़ी दूर में हमारा घर दिखाई दे रहा है। बारिश होने वाला है, जब भी बारिश होगा ना दौड़ के घर भी जा सकते। यहाँ पर देखिए सभी गाछ बनाना का यहाँ पर पौधा है। यहाँ पर उधर जाके दिखा सकते हैं। यहाँ पर घास की वजह से मैं उधर नहीं जा रही हूँ अभी। पहले तो यहाँ पर एक भी घर नहीं था, बहुत ही सुनसान जगह था यहाँ हमारा विलेज। इस साइड में घर के आगे तो हमारे घर के आगे तो बहुत सारे घर है, पर इस साइड में कोई घर नहीं था। अभी तो इस साइड भी बाजार जैसा ही होने लगा है। यहाँ पर देखिए ये एक घर है, ये 2-3 महीने पहले यहाँ पर किसी ने बनाया है। अभी यहाँ पर देखिए 2-3 बिल्डिंग भी साथ में बन रहा है, एक ही साथ में। यहाँ पर देखिए वहाँ पर बिल्डिंग बन रहा है, वहाँ पर कुछ काम भी कर रहे हैं लोग। आज तो मौसम अच्छा है ना, आज काम भी अच्छी तरह से कर पाएंगे। नहीं तो वहाँ पर दूर में देख रहे हो, वहाँ पर मेरी दोस्त के घर है। आज नहीं जाएंगे वहाँ पर, बारिश होने लगा है तो थोड़ी देर के बाद यहाँ पर मेरी बेटी इतनी थोड़ी देर यहाँ पर खेल लेगी, फिर हम लोग घर जाएंगे। घर बैठे बैठे इतना बोर हो जाते हैं ना। वहाँ पर देखिए 2 कुत्ता आ रहा है पीछे, एक ही रंग का। वो घास में अकेली हो गई ना, फिर बुला रही है मम्मी मम्मी मुझे रोड में लेके जाओ, यहाँ पर मत छोड़ो। मैं घास में चलती नहीं हूँ, मुझे चलना अच्छा नहीं लगता घास में। मम्मी मुझे यहाँ से लेके जाओ, एक जगह से हिली भी नहीं है। हाथ पकड़ो तो थोड़ा हिलेगी, नहीं तो यहाँ पर देखो इसकी, एक जगह से हिली भी नहीं है। चलो बेटी, हम लोग यहाँ पर बातें करते करते घर जाएंगे। अब यहाँ पर जो तेज से हवा लगने वाली है ना, लग रही है, तो बारिश हुआ तो तुम्हारे साथ में घर पहुँच नहीं पाऊँगी। तुम तो इतने आस्ते धीरे धीरे से चलती हो, हाथ पकड़ो तो चल लोगी। ये छोटा छोटा हमारा गाय। वहाँ पर भजन में भी है ना कृष्ण जी का भजन। हमारे घर में सब कृष्ण जी का भक्त है ना, तो ऐसे ही बहुत सारे गाय को ऐसे घर में पाल के रखते हैं। तो इसमें से आपके सामने में छोटे से भजन भी गा के सुनाऊंगी। यहाँ पर देखो कुत्ता भी आ गया। छोटी छोटी गैया छोटे छोटे ग्वाल, छोटो सा मेरो मदन गोपाल। छोटी छोटी गैया छोटे छोटे ग्वाल, छोटो सा मेरो मदन गोपाल। घास खाए गैया दूध पीवे ग्वाल, घास खाए गैया दूध पिए ग्वाल। छोटा सा मेरो मदन गोपाल। छोटी छोटी गैया छोटे छोटे ग्वाल, छोटा सा मेरो मदन गोपाल। छोटा सा मेरो मदन गोपाल। घास खाए गैया दूध खाए ग्वाल। मामी हजुर बहु कुत्ता का नकल कर रहे बहु। यहाँ पर देखो छोटा पौधा लगाया है, ये गुआवा का पौधा है। उधर भी है गुआवा का पौधा। कुत्ते और जानवर को देखेंगे ना, ये कुत्ते एनिमल्स को दिखने से ना बेटी बहुत खुश हो जाएगी, इसीलिए खेत में भी लाए। वो कुत्ते को देख के ना बहुत खुश हो रही है। ये छोटा कुत्ता को क्या हुआ, जब भी मुझे देखते मैं वीडियो बना रहे हो ना, वो मुझसे ही भूख रहा है। भूखने दो।
देखो कितनी स्माइल, अभी रो रही थी, अभी स्माइल देखो। बाऊ बाऊ बाऊ। कुत्ते के सामने जा रही है। मम्मी मम्मी, मेरी प्यारी मम्मी। कितनी प्यारे गाय है। ये छोटा वाला ना उसकी बेटी है। ये छिपरी, इसका नाम है छिपरी। छिपरी की बेटी है ये छोटा वाला। वो उधर वो बड़ा वाली है ना, थोड़ा सा बड़ी है उससे, वो उधर दिख रहे हैं ना ब्लैक एंड वाइट में गाय, उसकी बेटी है ये। दोनों घर पर भी साथ ही बैठते हैं, खेत में भी साथ ही। मम्मी क्या हुआ बेटी? अब नहीं जाना है कुत्ते के पास? चलो घर चलते हैं अभी, चलो घर चलते हैं घर। उस कुत्ते को भूखने दो, हाँ ठीक है। हम उसके सामने से ना घर चलेंगे। ये हमारे घर में सबसे पुरानी गाय है छिपरी। छोटी बच्ची को देखो ना, ये नहान देगी, इसको अच्छा नहीं लगता है छोटा बच्चा। यहाँ पर देखो बहू, यहाँ पर देखो कुत्ता, कितना प्यारा कुत्ता है देखो। ये तो भूख भी नहीं रहा है, भाग गया, भाग गया ये कुत्ता तो। ये बड़ा है फिर भी भूख नहीं रहा है, वहाँ पर छोटा है फिर भी इतना ज़्यादा भूखता है। इस कुत्ते को तो मज़ा आ रहा है खेत में, बहुत नाच रहा है। चलो हम लोग अभी घर चलेंगे। अभी घर चलने के बाद मुझे चाय बनानी है। अभी मत करो, इसको ना गुस्सा आया तो ना काट लेती है हाथ पर। मेरी बेटी थोड़ा बदमाश है। ओके फिर हम कल चलेंगे, अभी हम घर में जा रहे हैं। बाय बाय। अगर आपको ये नेचुरल वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मुझे कमेंट करना, लाइक शेयर भी कर दीजिएगा। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो। अभी हम लोग ऐसे ही करते करते घर चले जाएंगे। यहाँ पर देखिए ये सभी गाज ही गाज है। ये है, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं बांस को? मैं तो भूल गई इसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में। बैम्बो। बैम्बो के नीचे से हम लोग घर जाएंगे। यहाँ पर 2-3 गाछ है, यहाँ पर देख सकते हैं। ये बनाना का ट्री है, इसके पास में है ये मैंगो ट्री, और इसके पास में है ये लीची का ट्री। लीची तो फला भी है थोड़ा सा। यहाँ पर देखो छोटा छोटा है, अभी खाने के लिए टाइम नहीं हुआ है। लीची देखो यहाँ पर लीची। इस साल तो ये आम तो नहीं हुआ, छोटा है अभी, इसीलिए नहीं हुआ आम। चलो बेटी हम लोग बातें करते करते घर जाएंगे। वहाँ से थोड़ा छिपके दिख रहा है कुत्ता, फिर करेगा भाऊ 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 भाऊ। जल्दी जल्दी चलो, रात हो जाएगी, फिर घर जाके काम भी करना है। इसको तो कितना गुस्सा आ रहा है हम लोग को देख के। देखो कितना भौ भौ करता है।